ਵੀ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਲਾ ਦਾ ਮੈਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਈ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਲਿਖਾਉਣਾ ਜਿਹੜਾ ਦੀਨ ਦਾ ਨਿਚੋੜ ਆ ਕਿਹੜੇ ਅਸਬਾਬ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਰੁਕਾਵਟ ਰੋਸ਼ਨੀ ਆ ਰਹੀ ਸੂਰਜ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਸਮਝਣ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਜਿਹਨੇ ਰੱਖਣੇ ਅੱਜ ਰਸਤੇ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਤਾ ਕਸੂਰ ਸੂਰਜ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਦੂਰ ਕਰੋ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਤਨੀ ਪਿਆਰੀ ਹਦੀਸ ਮੇਰੇ ਪੜ੍ਹਨ 'ਚ ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਖੁਦਾ ਸੁਣਦਾ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਣੇ ਕੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀ ਉਹ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗਾ ਖੁਦਾ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਦੁਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਬੂਲ ਕਰ ਦੂੰ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਕਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰੱਬ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਆਪ ਨੇ ਇਸ ਕੇ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਾ ਕੁਲੂਬਕੁਮ ਖਾਨਾ ਬਿਸਮਾਨ ਇਨਖਿਸਾਲ ਹੈਂ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਦੱਸ ਕਿ ਅੱਠ ਜੁਰਮ ਐਸੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਨੇ ਅੱਠ ਖਿਆਨਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਿਹਨਾਂ ਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਰੱਬ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਰੱਬ ਅਮਾਦਾ ਕਰਮ ਆ ਮਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਰੁਕਾਵਟ ਖੜੀ ਕਰ ਅਕਬਲਵਾਨਕਮ ਰਫਤਮੁੱਲਾ ਫਲਮ ਤਦੂ ਹੱਕਾ ਹੁਕਮਾ ਜਬਾ ਅਲੈਕੁਮ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਚਾਣਿਆ ਅਤੇ ਮੰਨਿਆ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਹੈ ਮਗਰ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਦੇ ਫਿਰ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਅਦਾ ਕੀਤੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਪਤਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਮਾਲਕ ਹੈ ਸਭ ਕੁਝ ਉਹਦਾ ਦਿੱਤਾ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਫਮਾ ਅਗਨਤਨ ਕੁਮਾਰ ਫਤਕੁਮ ਸਾਇਆ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣਨਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਉਲਟਾ ਜੁਰਮ ਵੱਧ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜਾਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਵਸਾਨੀਆਂ ਅੰਨਕ ਮਾ ਮਨ ਤੁਮ ਬੇ ਰਸੂਲ ਹੀ ਦੂਜਾ ਆਇਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਰਸੂਲ 'ਤੇ ਵੀ ਮਾਨ ਲਿਆਏ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦਾ ਰਸੂਲ ਹੈ ਸੁਮਾ ਖਾਰਫ ਤੁਮ ਸੁਨਤ ਫਿਰ ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਣਨ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਮੰਨਦੇ ਉਹ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਨਬੀ ਮੰਨ ਕੇ ਉਹਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਉਲਟ ਚਲਦੇ ਰਹੇ ਵਾਹ ਮਤ ਤੁਮ ਸ਼ਰੀਅਤ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਉਹ ਦੇ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਰਦਾ ਕਰਤਾ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਚੱਲਦਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਚੱਲਦਾ ਵੈ ਨਾ ਸਮਰੋ ਤੇ ਮਾਨਕ ਤੁਹਾਡਾ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਕੀ ਫਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਇਹ ਸੁਣਦੇ ਜਾਓ ਸਾਰਾ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਵਸਾਲ ਸਤਵਾਨਕੁਮ ਕਰਾਤਮ ਕਿਤਾਬ ਔਰ ਮਨਜ਼ਰ ਅਲੈਕੁਮ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਉਸਾਰੀ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਰੋਜ਼ ਸਿਪਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜੇ ਹਾਫਜ਼ਾਂ ਕੋ ਸੁਣਦੇ ਫਲਮ ਤਾਮ ਰੂਪ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਅਮਲ ਹੀ ਕੀਤਾ ਵਕੁਲ ਤੁਮ ਸਮੇ ਨਾ ਵਤਾਨਾ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ ਮੰਨਣੇ ਉੱਚੀ ਜਗ੍ਹਾ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸੁਮਾ ਖਾਲਫ ਤੁਮ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਰਸੂਲ ਦੇ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਰ ਰਾਬ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਮ ਕੁਲ ਤੁਮ ਤਖਾਫੂ ਨਾ ਮਿਨ ਨਾਰ ਵਾਨ ਤੁਮ ਫੀ ਕੁਰਲੇ ਵਕਤ ਉਂਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਅਸੀਂ ਦੋਜ਼ਖ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਡਰਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਆ ਗਿਆ ਤੁਮ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਮਗਰ ਹਰ ਵਕਤ ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੇ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀ ਤਰਫ ਲਈ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਫਾਇਆ ਨਾ ਖੌਫ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਡਰਨੇ ਕਿੱਥੇ ਐਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਜੇ ਆ ਗਿਆ ਮਾਰੋ ਛਾਲ ਖਾਂ 'ਚ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਡਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਜੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਜਹਨਮ ਨੂੰ ਲਿਜਾ ਰਹੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਖੌਫ ਹੈ ਜਹਨਮ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਲ ਖਾਮ ਸਤੋ ਅੰਨ ਕੁਮ ਕੁਲ ਤੁਮ ਤਰਗਬੂ ਨਾ ਫਿਰ ਜੰਨਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਜੰਨ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਾਨ ਤੁਮ ਫੀ ਕੁਲੇ ਵਕਤ ਫਾਲੂਨ ਮਾਜ ਬਾਜ ਮਿਨਾ ਹਰ ਵਕਤ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਜੰਨਤ ਤੋਂ ਦੂਰ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਪਰਾ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਫਾਇਆ ਨਾ ਰਗਬਤ ਕੁਮ ਫੀ ਆ ਉਹ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਕੰਮ ਲਈ ਕੋਈ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੂਰ ਹੋਣ ਤੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜੰਨਤ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਬਸ ਸਾਧਤ ਅੰਨਕ ਮਕਲ ਤੁਮ ਨਿਹਮਤ ਅਲ ਮੌਲਾ ਫੈਦਾਮ ਤਸ਼ਕੁਰ ਵਲਿਆ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਨਿਹਮਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਕਾ ਦੀਆਂ ਹਰ ਵਕਤ ਵਰਤਦੇ ਸਵਾਰੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਲਿਬਾਸ ਉਹਦੇ ਸਾਂਸ ਉਹਦੇ ਖੁਰਾਕਾਂ ਮਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਨਹੀਂ ਅਦਾ ਕਰ ਤੌਫੀਕ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਫਲਾਣੇ ਦਾ ਅਹਿਸਾਨ ਆ ਤੁਸੀਂ ਮਾਲਕ ਦੀ ਨਿਹਮਤਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਨਹੀਂ ਅਦਾ ਵਸਾ ਬੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਮ ਰਕਮ ਬੇਦਾਵਤ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵਕਾਲ ਇਨ ਸ਼ੈਤਾਨ ਅਲਕਮ ਅਦੋਬ ਫਤ ਤਖਜ਼ੂ ਅਦੋਬ ਸੱਤਵਾਂ ਕੰਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸ਼ੈਤਾਨ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਇਹਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਜਨਤ ਤੋਂ ਕਰਾਇਆ ਹੈ ਸਹੁੰ ਖਾ ਬੈਠਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹਦੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਖੜਨਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਵਾਈ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸਮਝੋ ਇਹਨੂੰ ਦੋਸਤ ਨਾ ਬਣਾਓ ਪਾ ਦੇ ਤੁਮ ਉਹ ਬਲਾ ਤਵਲਨ ਵਾਵਰ ਆ ਲੈ ਤੂੰ ਉਹ ਬਲਾ ਮੁਖਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਹੈਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸ਼ੈਤਾਨ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਅਤੇ ਆਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਫਲਾਣਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਮਲ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਦੋਸਤ ਇਹ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖਦੇ ਨੂੰ ਕੀ ਨਾ ਮੁਫਤੀ ਦਾ ਜਿਸ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੱਜ ਤੇ ਲੱਬੈਕ ਵਗੈਰਾ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਮੈਂ ਜਿਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਨਾ ਕੈਂਕਰੀਆਂ ਮਾਰਨ ਲੱਗਾ ਨਾ ਅਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਹੱਸਿਆ ਕਹਾਂਗਾ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਯਾਰੀ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਤੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਰਹਿਣਾ ਕਿਉਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਥਰ ਮਾਰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੈਗਾ ਇਹੋ ਯਾਦ ਹੈ ਸਾਡਾ ਪੱਥਰ ਮਾਰਨੇ ਯਾਰੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੇ ਦਿਨ ਸੁਣਦੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸਮਝੋ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤੀ ਕਰ ਲਈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਅਤੇ ਮੁਖਾਲਫਤ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਿਆਰ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ
आखिरी गल जे मैं भी खाली नहीं तुसी एडी बारीक बीमारी है जे तो बच नहीं सकते पर मैं तुसी लोगों के ऐब अपनी अखां के सामने रख लै कि फलाना आ कर रहा फलाना हर वे हो गल और अपने ऐब जड़े से उन्होंने पिछे सकते अपनी खबर कभी नहीं ली कि मैं की करना मेरे दिल च की आउंदा मेरिया अखां की देख दी मेरे कान की सुन दे बंदियां दे ऐब दूजियां दे अपने रख के हर वे तबसरा तनकीद और अपने ऐब पिछे सड़ते हैं मैं तुम हको बिलो में मैंने हालांकि उन्होंने जो कसूर तुहाडे ज्यादा लान दे लैगा उन्होंने तुम नजर आते यो गल ईसा अलैहि सलाम ने कही कि तेन अपने भरा की अख का तिनका नजर आता अपनी अख का शतीर नहीं नजर आता इतने शतीर फसया और ही दसा लोगों के ऐब फलाना करा फलाना फरमाया तुहाडे ऐब ऐसे आ कि उन्होंने ज्यादा मलामत दे लैके भाई दुआई सजा बलुकम महाजा ए होंदिया दुआं कि कबूल अठ समझ अगे रुकावटा करी कसदत महबाबा तुरा कहो दुआ कबूल होने सारे रस्ते जड़े चटियां लग अगे ताले लाए हुए किधरों की दुआ कबूल आ जाए फतकुल्ला वसले वाह महाराकुम डर जाओ ठर जाओ बुराइया अपने अमलों ठीक कर लो वाखले सुसराय रकम अपने अंदर जड़े इन्हों खारिज करो खोट तो वामरू बिल मारू बनाने मुनकर आप भी नेकी करो तो लोगों ने भी अच्छी गलां दसो बुराई जिथे हो रही है उन्होंने मिटाने की ताकत लाओ फयस्त जी बलकम दुआकम फिर पले बनो कला तुम्हारी दुआं कबूल करो अल्लाह कुरान की यह सारिया गलां अमीर उलमोमिन एक लड़ी परोत मोतियां की एक लड़ी बनाती सफीना तुल बिहार और जिल्द दस जी कि अंदर जिल्द पहली सफा 848 अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि दुआ मैं ही सुनना किसी वे ताली बंदिश नहीं मगर दुआ ली जो अल्लाह और रसूल ने तरीका समझाया चार पांच गल्लां पले बनो कि पहला अल्लाह की हमद होनी चाहिए तुसी इकरार करो ऐसे लफ्ज बोलो जिहदे नाल यकीन साबित हो बाकी तुसी मनदे जी कोई ताकतां दा मालिक इस तो बंदे ने दुआ की जे कि अल्लाह दान अलक अलहमद ला इला मैं इस तो चेको मंगदा तेरे सवा मुश्किल अंत हनान उल मन्ना बदी उस समावात वाला तू जमीनों आसमान का कोई मैटर ही नहीं हूं तो लोहे अग पानी चो अगे दुनिया बना रही है ए गल आया भी हर कोई कहता फला साइंसदान ने ईजाद की सुन लो मेरे को ईजाद कह तो वाडा कुफर कोई नहीं कोई बंदा ईजाद नहीं कर सकता वजूद कोई दे सकता देखिया ना हो बना दे दरियाफ्त क्या करो डिस्कवर कि अल्लाह ने शायद बनाई और चली आ रही है पहला ही इन्हों का प्यो नहीं बना सकता सिर्फ पता लग जाता कि अल्लाह तला आहिस्ता आहिस्ता परदे उठा दिता जो बंद इनू कहना चाहिए दरियाफ्त कि लोगों ने अल्लाह तला की उस ताकत को मालूम कर लिया उसे जितने इलम ने वरतन लग पा सूई गैस भी पहला से होर सब कुछ दरियाफ्त हों ईजाद के कोई शह है नहीं बनाना सिर्फ खुदा का काम यह नबी भी नहीं बना सकता बदी उस समावाद वाला हो गया ही ना कोई शह क्या हो जा मैटर चो चीज बन सकती है कोई शह है लोहा उस चीजा तैयार कर मिट्टी है उस बरतन और मिट्टी भी है नहीं है कोई चीज नहीं खुदा का हो यह अज तक राज नहीं इंसानों की समझ आया कि आदम चो वजूद किस राज है ही नहीं कुछ है बंदन की यह ताकत रब की है इस तो पहला क्या कि हमद करो हमद तो बाद शुक्र का फिर मरला फिर वह करमे पढ़ो जे जो निराए ही नहीं बेचरिया शाना असं मानने सड़ते एहसान तेरे बड़े ऐ नेमत चरिया दिन रात नेमत का इकरार करो उस तो बाद अल्लाह के रसूल सलाम तेरे की आल से दरूद भेजो कि असं सहारू हाँ बदकार हाँ बुरे हाँ मगर तेरे पैगंबर जिन्होंने तू भेजे आ मनना रबर आ मनना असं उन्होंने मनिया इस पर साड़िया दुआं कबूल कर दरूद शरीफ और तीसरी गल फिर बे अल्लाह तारा को फिर तुम अपने गुना की माफी मंगो दुआ बाद इस्तगफार करो पहला कसूर मनो मैं मुजरम होंदिया थाने वाले मैं मतलब मेरे से ही परचा मैं एक परचे वाले की सिफारिश कर उन्होंने आखना है तो पुत्र बाद फड़ंक तू आना तेरी भी लोड़ की बनूंगा असं दुआं कर लगे आगे तू आप मुजरम है तू गां दुआं तुर पाया पहला इस्तगफार करो कि मेरे को अगर कोई जुर्म हो पहले पिछले अल्लाह माफ फिर पंजवा मरला आना ए कुरान हदीस से निचोड़ कट के हमद शुक्र सलात दरूद फिर इस्तगफार फिर सवाल है जो जी चाहे मंगो फिर दरवाजे खुल जाते और तुम ये नमाज जनाजा च देखिया असं पढ़ते दे जरूर आलम मगर किसी नहीं कभी समझा तरतीब कोई बना सकता अल्लाह ने सिखाई अल्लाह के रसूल को पहला अल्लाह अकबर कहो अल्लाह अकबर असं हाथ नहीं उठाते हालांकि भी नादानी हाँ चौह तकबीर ने हाथ उठाने चाहिए कोई एक सहाबी भी ऐसा नहीं जो हाथ नहीं उठाता कई अहम लोग कह दें जी हदीसे मरफू नहीं आई हजूरदा नहीं अम्मा हजूरदा किसी आया भी नहीं उठाए वह भी आंदा मगर सहाबा किराम तो सारे के सारे उठाते क्यों उठाते हाथ उठा के बंदा इकरार करता नमाजा च भी जनाजे च आह भी जरा करते हाथ जड़े मिले हम खाली है मक्के शरीफ ने मुंह हाथ आई ए नहीं करना बैतुल्लाह
सामने बैतुल्ला, वो अल्लाह का कायम काम, अल्लाह नहीं दिसता वह घरों की जगह, मैं उन्होंने गवाह बना के आना, अल्लाह मैं हाथ खड़े कर दिस आना सिफर दी जाए, मैं खाली हाथ है, मेरे कोई जोर तक मैं बेचारा कुछ नहीं कर सकता ना देखियां, तू रहम फरमा। इस तो पहला मैयत सामने पई है, वो मर गया, सब ने मरना एक नहीं मरना, अल्लाह उन्होंने कोई मौत नहीं, बस वक्र लाजमूद हाथ उठा के आने, अल्लाह असं इतराफ कर दें कि कुछ मर गया कुछ मरना, मरन तो बड़ी है सिर्फ तेरी जात, असं इकरार कर रहे हैं बावा कट के तेनू मौत नहीं आती। और उस तो बाद फिर पहला मरला कि हमद करो ना, जिसको आयो दिया तारीफा करो कि तेरे को तद हाजिर होया तू एवं पावर का मालिक, उस हर हमद ठीक है, कोई ना कहो जनाजा नहीं ठीक। हजरत अबू हुरैरा पुछते आते यार जनाजा रखो तो अल्लाह की तारीफ कर लो, ये हनफिया मालकिया ने ले लिया कि हमद शरीफ नहीं पढ़नी ना कुरान पढ़ना, अल्लाह की तारीफ करो, ये भी साहबा किराम का मतलब। अरे मैंने तैमिया जैसे मौलाना शमसला कदीम कि जनाजे अगर पढ़ना नहीं है तो सिर्फ सुन्नत या सूरा फातिहा, ये दूजिया नमाजा लाजम नहीं कि ना पढ़े तो नमाज नहीं होती, सुन्नत या सिर्फ दूजिया दुआवां भी कर लिया ठीक, हमद करनी और हमद भी तुम्हें पता सब द्वारा सूरा फातिहा, ये तो हंसी आलम भी मनते हैं कि पढ़िया जाए द्वार सब द्वार खैर हो बैस छड़ के पढ़ना चंगा। अल्लाह की तारीफ की, तू अर रहमान है अर रहीम है मालिक यौम जी, उदों बाद फिर दूसरा मरल आया वे हूं हाथ उठा के आखो अल्लाह हूं तेरे दरबार से हाजिर हो रहे असं इस लायक नहीं कि तेरी बार गज असी आप कसूरवार, मगर एक वसीला और सिफारसी साढ़े को ऐसा जी तू रद्द नहीं करता और आख्या जरा एक बारी रहमत की दुआ करता, मैं दस नेकियां उन्होंने देना दस गुना साढ़े नाल दरूद शरीफ पढ़, ऐसे पैगंबर तेरे नाल नहीं मगर वो जी रूहानीयत रोदा फैज तेरे नाल है, तू जो अल्लाह मसले अदा कर अल्लाह ने कहो तू मेरे हबीब का साथी, खार हैं बदकार हैं डूबे हुए जिल्लत में कुछ भी हैं आखिर तेरे महबूब की उम्र में है। फिर जब माफी मिल गई अल्लाह खुश हो गया, इसन मिलिया इजाजत तो बगैर उसे सिफारिश नहीं कर सकता, मन अल्लाह दी अल्लाह, फिर आख्या हूं अल्लाह असी खुद नहीं आए जनाजे की नमाज तू मुकर की थी, इस तो दिन हो चुका है, तू आप भी कहता भी आ जाओ ना, असि उन्होंने इजाजत दे दुआ कर रहे हैं, दुआवा बड़िया कीतियां हजूर पाक भी कीतियां बंद भी कोई नहीं, कोई ना क्या करो कि दुआ दुआ जनाजा याद करो, कोई दुआ याद करने की लड़ नहीं, याद हो जाने तो बिस्मिल्ला, वरना दुनिया जहान दियां दुआवां साहबा ने कीतियां छोटिया छोटिया भी कीतियां, मैं हजरत सिद्दीक अकबर दी इंदी पढ़ दिया, जिस तो बाद आदमी सानू याद है मैं घंटा लाने की कड़ी लड़ है, नमाजियां तंग करते, मेरे एक दोस्त ने जनाजा शुरू किया कासमी साहब धुप सी बुढ़े भी धुप्पे खड़े इन्ना लंबा किस्सा, एक बाबा कहेगा कासमी साहब कुछ अगले जनाजे लिए रहने कोई फायदा बहने खलके खुदा तंग कर, अल्लाह ने कुछ लंबी दरखास्त सुनी तो पता है बेनू बख्श दे छोटी जी गल करो, हजूर पाक भी कभी कोई पढ़ी कभी इतना नहीं किया लोगों ने तंग की, हूं हजरत सिद्दीक अकबर कुरबान दे अल्लाह मबदो का ए अल्लाह तू मालिक है तेरा गुलाम है, जो तू फैसला करना कि टंग डाउनी ना असी कुछ तेन रोक सकते, यदि बख्शिश इन सदा सारा कुछ तेरे इख्तियार, असला माहौल आहलो वाला आलो वाला शीरा, ऐसे ये घर वाल ने ये कुनबे ने ये साथियों सारे ने साथ छड़ दे, बस चले चले हूं असला माहौल आहलो वाला आलो वाला शीरा व जम्ब अजीम, असी खुद करारी हैं बेदे गुनाह बहुत बड़े, वान तल गफूर रही तू बख्शन हार और मेहरबान, इन्हें ते ही बस कर देंगे बे बंदा तेरा फैसले च कोई दखल नहीं दे सकता, साथी कोई नहीं सब साथ छड़ गए सूरवार बख्श दे, तेरा रहम फरमाउंदा, बिल्कुल वादा कर रहा भी 40 या 100 बंदा ऐसा आ गया ना जरा शिरक नहीं करता तो मैं किदां दा विवाह दरगुजर कर ली, इन्ने बंदे आके मेरे को करलाए मैदान अरफात के अंदर जो मुतअरफ इब्ने शफीर और नेक बंदे ने आख्या इन्नी दुनिया किसी बंदे को जाके आख्या इन्हें तेरी जवानी देनी धर्म तू इन छड़ दे, वो कह लगा यार वो बंदा उनको मैंने शर्मिंदा कर एक जवानी, कह लगा एक जवानी भी छड़नी बंदे की औखी है उसका कुछ नुकसान होंगे अल्लाह का की नुकसान फिर तुहाडा ही अपना बेड़ा बैठा है तू पुकार उन्हूं ना आया हर शह नूं सुनदा और मदद करने वाला वक्त हो गया मगर इस तरह कर रहा जानी फिर अगले जुम्मे कुछ होर ना